बूट लो बच्चे बूट वही क्यों जो क्या कि बूट लो एक अच्छे अंदर भाई आ लो ये मिल गया दोनों ये ज़्यादा चूज हो गया था ये हमारे ऊपर हुए इतना हार्ड है हमारा सफ़र और तो इससे भी ज़्यादा हार्ड होने वाला है। देखो यहाँ से गिरने का खतरा पूरे का पूरा। एक बार तो गिर चुके हैं लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। आप पकड़े दो बस महेश भाई अबे हमारा लोकेशन ऊपर अब वो चालू है हेलो फ्रेंड, तो देखो हम बहुत सारी चढ़ाई पार कर दी है और अभी हमें जाना है ऊपर जाना है। यहाँ से करीबन
5-6 किलोमीटर अभी बाकी है, तो आप बने रहिए हमारे वीडियो में आके। रोको भाई, रोको। देखो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं काफ़ी बारिश भी है और यहाँ ट्रैकिंग काफ़ी मुश्किल है। आप देख सकते हैं मेरा कैमरामैन भाई अभी पानी में डूब रहे हैं और देखिए जोरा जी कैसे बचा रहे हैं। और आप देख सकते हैं मेरा कैमरामैन भाई कितना डूब रहा है। देखिए देखिए देखिए, चले गए पानी में। मंजिल दूर है लेकिन रास्ता खूबसूरत है, इस वजह से रास्ते में मज़ा बहुत अच्छी आ रही है। आप देख सकते हैं मेरे साथ काफ़ी दोस्त, मुझे भी दिखा देता हूँ। कमा फिर बहुत ऑनलाइन कमा कमा पकड़ बस भाई इधर देखो, ये सब सारे के सारे पहाड़ी देखो, वहाँ रस्सी बांध रहे क्योंकि हमें ऊपर चढ़ना है, इसके ऊपर ठेठ ऊपर तक जाने का है। तो यहाँ से कोई रास्ता नहीं है, तो रस्सी बांध कर रस्सी पकड़ के ऊपर न चढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अभी बहुत ही रिस्की रास्ता आ चुका है। लेकिन रिस्क है तो रिस्क है तो वह एंजॉय है। तो सब सारे के सारे पहाड़ी किंग इधर से ऊपर जाएंगे, ये पूरा पहाड़ चढ़ने वाले हैं। इतना ऊपर है लेकिन थोड़ा थोड़ा करके यहाँ से सब सारे के सारे निकल जाएंगे। हाथ देना पड़ेगा। और ये हमारे सागर पहाड़ी किंग, और अभी ये ताकतवर और ये चीते की तरह दौड़ता है। चीते की रस्सी अरे रस्सी को दो, कौन सी पकड़ो। तो ये सब लोग नीचे से खींच रहे हैं रस्सी डाल के, क्योंकि हमें जाना है ऊपर। आप देख सकते हैं ये पहाड़ के ऊपर जाने का है। बारिश भी चालू है तो बहुत दिक्कत हो रही है ऊपर चढ़ने में, बहुत रिस्की है, डेंजर है।
ये तो कहीं देखा ही आगे कोई बाकी पूरी टीम हमारे ऊपर आ चुके हैं और आगे का रास्ता और भी मुश्किल होने वाला है। मुश्किल होने वाला नहीं है, मुश्किल है।